क्या आपको पता है कि वर्तमान काल में सबसे बड़ा पक्षी कौन सा है? नहीं जानते? चलो मैं आपको बताता हूँ। वर्तमान में सबसे बड़ा पक्षी शुतुरमुर्ग है। इसकी एक प्रजाति ऑस्ट्रिच जमीन पर 70 किलोमीटर प्रति घंटा की रफ्तार से दौड़ सकती है। प्राचीन काल में सहदूल या उकाब नाम का पक्षी होता था, जो रूस में पाया जाता था। यह इतना विशाल होता था कि हाथी को भी अपने पंजे में दबा कर ले उठता था। ऐसे फैक्ट वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब करें।